अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक जी सभी का जी एक अंदर व्लॉग के अंदर। सो गाइस यार अभी मैं उठा हूँ और टाइम हो रहे हैं सुबह के 8। जल्दी उठने का आज मकसद ये है कि आज मंडे है, छुट्टी है, कश्मीर डे है आज। तो जल्दी उठूँ, रैली पे जाना है जी। कश्मीर डे की रैली है आज मंगला पुल के मुकाम पे, जहाँ पे हमारा मीरपुर एजे के शुरू होता है, उधर जाएंगे। तो इंशाल्लाह मैं वहाँ पे व्लॉगिंग भी करूँगा। तो अभी पापा के जाऊँगा, उनके साथ जाऊँगा, या अकेले तो नहीं जा सकता, पापा के साथ जाऊँगा। तो अभी होते हैं जी तैयार श्यार, बाल शाल सेट करते हैं, फिर चलते हैं। रेडी हो गए हैं जी, ये जी वही लॉन्ग कोट सा पहना मैंने। तो अभी मैं आपको अपनी फुल लुक दिखाता हूँ, कैसे दिखाऊँ, शायद ऐसे दिखाने हो जाएगी ऑफिस में। तो ये फुल लुक है, ये मैंने शूज़ पहने हैं। तो अभी देखते हैं ये क्या सूरत हाल रहती है। तो निकलते हैं अभी घर से थोड़ी देर बाद। अभी पापा लेने लगे हैं शावर। तो मैं बाहर का मौसम आपको आज दिखा दूँ, लाइटें बंद ही नहीं की, मौसम भी यहाँ से दिखा देते हैं आपको। आय हाय, चमकती मुँह पे पड़ी है ना, ये चेक करो, बिस्मिल्लाह, खूबसूरत सा मौसम है। चलते हैं आज, फिर कश्मीर डे भी मनाना है हमने, तो लेट्स गो। वेदर में वापस आ गए जी, उम्मीद की रैली से मंग गए थे। वेदर में अभी गया था जी ग्राउंड में। तो देखिए जी, मैंने माइक भी लिया है, अभी वायरलेस माइक है, इसकी अनबॉक्सिंग मैंने बनवाती थी, तो वो भी आप जाकर देख लेना। तो मैं सुबह योम यकजहती की रैली पे भी गया था। तभी जी इस टाइम हो रहा है 5:30, मैं मिलता हूँ जी नहा के। हाँ जी, रेडी हो गए हैं, कपड़े शपड़े डाल के। ये कोट आप लोगों को तो बड़ा अच्छा लग रहा होगा मेरे पे, मुझे तो नहीं अच्छा लगा यार, फिटिंग नहीं इसकी अच्छी। तो मैं अभी दूसरा कोट पहनने वाला हूँ। मैंने कहा जी थोड़ी सी वीडियो बना लेते हैं इस कोट के साथ। बाय द वे जी, भी टाइम हो गया जी 5:45, माश माश पढ़ते हैं, फिर मिलते हैं जी आपसे। आज ट्यूशन भी जाना है। मैं ये कह थी कि सिलसिले में छुट्टी तो थी, लेकिन ट्यूशन की छुट्टी तो नहीं है ना। ट्यूशन जाते हैं जी, नहीं वापस आएंगे पहले, फिर
आपसे मिलेंगे, फिर हम ट्यूशन जाएंगे। आपसे मिलना हम कैसे छोड़ सकते हैं। अरे गाइस यार अभी नमाज पढ़ के वापस आ चुके हैं यार। ये घड़ी रुकी हुई है, मैं भी कहूँ उस वक्त के 5:45 ही हुए हैं। तो अभी ये टैग रखा है, अभी चले हैं ट्यूशन। तो ट्यूशन है आज, बहुत सारा काम है क्योंकि रिवीजन हो रही है, क्योंकि पेपर सड़ पे हैं बड़ी। क्या करें आप। मैं जाता हूँ ट्यूशन, फिर ही मिलता हूँ आपको ट्यूशन से वापस। तो यार ट्यूशन से वापस आ गया हूँ। घड़ी उत्थे खलोती है, टाइम क्या हुआ है, टाइम 8:02। 5:45 गया था और अभी 8:02 हो गए हैं। अभी भूख बड़ी लगी हुई है। पैसे हैं जी 50 रुपये, पूरे 50 रुपये। चले हैं जी दुकान पे जाते हैं, देखते हैं क्या मिलता है वहाँ से। दिल है एक बिस्किट खाने का। गाड़ी यार कोई पसंद का कुछ भी नहीं पका। भूख बहुत लगी हुई है और यार एक मसला हो गया, गलती से ना आ गया था और अभी मेरा सर बहुत शदीद दर्द कर रहा है। बाहर जाने का दिल ही नहीं कर रहा। इतनी सर्दी भी नहीं है, इतनी मतलब गर्मी भी नहीं है, मतलब नॉर्मल सा मौसम है, लेकिन मेरे सर को बहुत शदीद लग रहा है। तो अभी देखते हैं मैं जाता हूँ जी दुकान पे, लेके आऊँगा बिस्किट। तो फिर मैं मिलता हूँ। हाँ जी वापस आ गए हैं। बिस्किट ये वाला लिया जी, ब्लैक कलर का। मुझे जो है ना ज़्यादातर ये चॉकलेटी बिस्किट बहुत पसंद है। तो अब व्लॉग में आप देखते हैं जी मेरे ये बाल इतने बड़े। तो अब मैंने आप लोगों को एक चैलेंज देना था इस व्लॉग में कि अगर आप लोगों ने मेरे आज क्या डेट है, आज डेट है जी 5 फेब, लेकिन आप ये व्लॉग 6 फेब को देख रहे होंगे। अगर जो लोग रेगुलर देखते हैं मुझे, अगर आप लोगों ने मेरे 20 फेब तक मेरे 1K सब्सक्राइबर करा दिए, मैं बाल बिल्कुल इतने इतने से करा दूँगा। या अगर ज़्यादा कमेंट आए तो हो सकता है जी मैं बिल्कुल मंडवा दूँ, टेंड करवा दूँ। मेरा आपसे वादा है कि आपने मेरे 20 फेब तक इतने सब्सक्राइबर करवा दिए 1K, मैं अपने बाल बिल्कुल छोटे करवा देने हैं या टेंड करवा देनी है अगर कमेंट्स आए। तो फ़िलहाल खाते हैं बिस्किट। टाइम आ गया जी व्लॉग की एंडिंग का। तो जिन भाई लोगों को ये आज का व्लॉग बड़ा स्पेशल था, कश्मीर डे था आज। व्लॉग अगर आप लोगों को ये अच्छा लगा तो इस व्लॉग को यार ज़रूर लाइक करना, चैनल पे चैनल को सब्सक्राइब करना। मैं मिलता हूँ जल्दी आपको किसी और वीडियो में, तब तक के लिए फ़ी अमान अल्लाह, बाय।